कद्दू की पूरी बनती कद्दू की पूरी होती है, इसे एक So मीठी good. पूरी, इसे एक मीठी पूरी। कद्दू से ये पूरी कैसे बन जाती टेक द पंपकिन, ओके रिमूव द स्किन एंड द सीड्स, चॉप इट, स्टार्ट कुकिंग इट। थोड़ा सा वो मेल्ट होने लग जाए, मतलब सॉफ्ट होने लग जाए, पुट अ लॉट ऑफ गुड़, इट विल बी लाइक अ पेस्ट। राइट वो पूरा पंपकिन का भी ऐसे पाव भाजी जैसा पेस्ट हो गया होगा। ओके उसमें सूजी डालो, ओके चावल का आटा डालो ओके और गेहूं का आटा, ये कर उसका आटा बना दो, गूंदना है उसको, गूंदना और है, फिर वो, हाँ, हाँ। और उसका डो बनाना है, Right. एंड नथिंग एंड देन जस्ट पूरी, Wow, प्रीटी स्ट्रेट फॉरवर्ड। amazing. कभी कभी पता है जब ये पूरी फूलती नहीं है, कड़क होती है, जो फूलती नहीं है वो, हाँ। वैसे वाले मुझे ज्यादा पसंद है। अच्छा, जो फूलती नहीं है, जो फूलती नहीं है। क्रिस्प